एक घने जंगल में एक छोटी गिलहरी रहती थी। उसने पेड़ की ऊंची डाल पर अपना छोटा सा घर बनाया था। उसके दो नन्हे बच्चे थे, जिन्हें वह रोज दाने लाकर खिलाती और प्यार करती थी। एक दिन अचानक तेज आंधी और मूसलाधार बारिश शुरू हो गई। गिलहरी उस समय घर पर नहीं थी और उसके बच्चे डर से कांप रहे थे। तभी पास के पेड़ पर रहने वाली दयालु मैना ने उन्हें देखा। वह तुरंत उड़कर आई और अपने पंखों में छिपाकर उनकी रक्षा करने लगी। जब गिलहरी वापस लौटी तो मैना की मदद देखकर उसकी आंखों में खुशी के आंसू आ गए। लाइक, सब्सक्राइब।